रउर घर कहाँ पर ले कहाँ जन्म स्थान केकरा कोख में अवतार ले रउर नाम का चले दुनिया हमार नाम अमर सिंह। अच्छा ज्ञानों के कोख में जन्म लेनी। अच्छा आधार दिली बीमार पुराज। अच्छा और पूछे के बाद कहे लगी जोगी फकीर बंगल बनी रहुआ हमारा मुनिया चिड़ै के शिकार करे के बाद दुश्मनी करके भागल बा। मुनिया चिड़ै के रहुआ शिकार खेला ते जंगल के हम चौकीदार बनी टैक्स लागल कोई आवले मुनिया चिड़ै के पता बता दे काम से दे हम टैक्स से पहले ही नाम ना पहले बताम तो ना पहले टैक्स ना पहले बतावे के होई वो कहाँ होई हमनी से ना बता दे हमनी ये जंगल के हमनी चौकीदार बनी रउआ पहले टैक्स लगी बताई लोग का ले टैक्स एवं सब टैक्स के जमाना बा जहाँ कचहरी में जाम तक घुसे लगी थाना में जाम तक घुसे लगी पंचायत कराम तक घुसे लगी कोई काम करम तो घुसे लगी तो घुस बेगर घुस के काम न चली तो बताई हम बता दिले पैसा लगी तो बताई ना लोग पहले तुम दिले पैसा पहले पैसा कहाँ वाली लाल देता पैसा दी ना घूस कहाँ निकाल पहले पैसा लाल देता कहीं से लेके आप लोग दी तो हम कहाँ से दी मिली तो हमें दे हम लोग के हम की बनवला हो बाबा जोगी या फतेरा हो जोगी आप पीरा भी चला तू मांगे हो टैक्स लगी 50 रुपए के जमाना बा 5000 लागी 5000 टैक्स 5000 ऊपर लागी 5000 से कम ना तब मुनिया चिड़ै के शिकार खेल जाए 5000 एक के हमारी चौकीदार बनी चौकीदार हमारा भैया चौकीदार बनी किया बाबा चला झुआ बनसी कारण बाबा चला झुआ बनसी कारण बाबा हो बाबा हो तू हमारा मोर के मार देला हो बाबा 359 में एक मोर रहल हो तू हमारा मोर के तू मार देला सब मोरिन मुस्मात हो गए तेरे जिया वही के होता वो तबे जंगल में से जाए देवो न तो हम चरवा के जात बढ़िया जात बढ़िया राय जी फुसवाओ न फुलवाओ मरवाओ लाठी का पार फोड़ कृष्ण राय जी गरम कमर